ओके सर, आपको किस चीज़ का प्रॉब्लम है? मेरा ये नीक का प्रॉब्लम है। नेक का प्रॉब्लम है। कब से हो रहा है सर ये आपको प्रॉब्लम? ये मेरे को 4 या 6 मंथ से स्टार्ट है। 4 to 6 मंथ से ये प्रॉब्लम हो रहा है। मूवमेंट ठीक से हो रही है आपकी? नहीं, मूवमेंट तकलीफ हो रहा है, वन साइड या अपर डाउन में तकलीफ होता है। अच्छा, ओके ओके, ठीक. एक लांब श्वास घ्यायचा, सोडायचा, एक लांब श्वास घ्यायचा, सोडायचा, रिलॅक्स. Perfect.